मतलब सीमेंट की फ्लैट वायर की कस्टम करी है मशीन है। और आपका जीरो, इसमें हमने जीरो से आपका 1 mm 2 mm 3 mm इसका भी दे रखा है साइज। और फिर फ्लैट से लेके आपका क्या कहते हैं 13 से लेके 24 तक है। अभी हम आपको डाल के निकाल के दिखाएंगे।